मोहन जी, आज हम आपके लिए लव शायरी का वीडियो लेकर आए हैं। प्लीज शायरी को पूरा सुनिएगा। कि चांद सितारों से भी खूबसूरत लगती हो तुम, चांद सितारों से भी खूबसूरत लगती हो तुम, गुलाब की तरह दिखती हो तुम। कभी मत पूछना कि कितना मोहब्बत करते हैं तुमसे, कभी मत पूछना कि कितना मोहब्बत करते हैं तुमसे। मर जाएंगे तुम्हारे बिना, क्योंकि दिल की धड़कन में रहती हो तुम, क्योंकि दिल की धड़कन में रहती हो तुम।